तो गाइस यहाँ पर अपना ट्रक पूरी तरह से स्लीप हो चुका है और लगता नहीं कि ये चल पाएगा। यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप लोग? तो स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं फुली ऑफ रोडिंग, वो भी टाटा का, जो कि फुली रियल दिखता है और इसके सस्पेंशन भी फुली रियलिस्टिक है। चलिए चलते हैं, फुली ऑफ रोडिंग करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या ये चल पाता है या नहीं। तो वीडियो के लिए लाइक जरूर से कर दीजिए।